ये टेलर गाड़ी जिसका वायरिंग का जो कपलर होता है वो ख़राब हो गया है इसका, इसको चेंज करेंगे। नया कपलर लेके आया हूँ, ये इसका नया कपलर। तो अभी इसको फिट करेंगे और इसको बाहर करेंगे। तो इसको खोल लेते हैं, खोल के बाहर कर लेते हैं। ये इसका पुराना वाला कपलर जो ख़राब हो गया है, इसको जो है साइड कर देते हैं। हाँ हाँ है ना। क्या इसका एयर पे खराब हो गया क्या? है ना, नया वाला है अपने पास। अन्ना, ओ अन्ना, अरे भाई कहाँ गया हो? हम चाबी ऑन कर लेते हैं, लाइट ऑन कर देते हैं। देख सकते हैं सारा लाइट जल रहा है। ये पुराना वाला लाइट बाद में रिपेयर करते हैं वायरिंग पर को। हम लोग करेंगे और उसके बाद चेक करेंगे।